पे काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक होता है। So hey, what's up guys, welcome back to my YouTube channel DHP 40 Rider। तो गजब की साउंड आ रही है गाइस। सिलेंसर की जो पाइप होती है जिससे वो मतलब अटैच होता है वो टूट गया है, तो अब अटैच कराएंगे कांगड़ा जाके। बट साउंड बहुत मस्त आ रही है, पर चेंज तो करना पड़ेगा, ऐसे तो रख नहीं सकते हैं। और हम इस टाइम जा रहे हैं घर को वापस। सो काफ़ी प्यारी रोड है और स्कूटर ड्राइव करने का बहुत मज़ा आ रहा है और मतलब मौसम भी काफ़ी ठंडा हो रखा है। और ये जो रोड है ये देरा से डायरेक्ट कांगड़ा को जाता है। तो हम पहुंच चुके हैं इस टाइम बगलामुखी। और ये रहा मंदिर, और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक होता है। और ये देखिए सामने से दिख रहा है मंदिर। कांगड़ा यहाँ से 24 किलोमीटर है। तो इस टाइम हम पहुंच चुके हैं रानीताल में और मौसम भी काफ़ी बढ़िया हो रखा है और कैमरे की बैटरी जो है डेड होने वाली है, तो मैंने सोचा वीडियो को जो है यहीं पे एंड कर देते हैं। तो आई होप आप सभी को जो है वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं फिर बढ़िया सी वीडियो में, तब के लिए टिल देन बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे।